अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुर्रहमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब टेक्निक और रहमान ऑनलाइन चैनल में। मैं सब दोस्तों को खुशामदीद कहता हूं। आज की वीडियो में हम आपको एक गीज़र के चूल्हे के बारे में बताने वाले हैं कि यह चूल्हे को आप कैसे अपने घर पर इसकी सफाई वगैरह कर सकते हैं, इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। बहुत आसानी के साथ आप इसको निकाल कर इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर सकते हैं। यह बहुत ही अच्छे तरीके के साथ रिपेयर किया जा सकता है, अपने घर पर इसको रिपेयर किया जा सकता है। इसकी सर्विस वगैरह भी अपने घर पर कर सकते हैं। इसको सर्विस के लिए आपको कहीं ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप इसको खोल कर अपने घर पर इसको सर्विस कर सकते हैं। ये चूल्हा बहुत ही आसानी के साथ आप इसको गीज़र के अंदर से निकाल सकते हैं। ये गीज़र के अंदर लगा हुआ था, यह तकरीबन 3 बर्नल 4 बर्नल या 5 बर्नल का होता है। इसके ऊपर 4 से 5 कैटल लगी होती हैं तकरीबन, जिसके उसे हमने इस चूल्हे के ऊपर तकरीबन हमारे इस वाले मेरे पास जो चूल्हा है इसके ऊपर 3 कैटल हैं। तीनों कैटल के अलग करंट होते हैं। एक कैटल करंट देती है और बाकी इसको करंट को लेकर आगे गैस सप्लाई करके इसको आग जलाती है और यह बर्नर को वर्किंग में लाती है। इसको वर्किंग करने का तरीका बहुत ही कारआमद होता है। यह चूल्हा तकरीबन आपके गीज़र में लगा हुआ होता है। यह चूल्हा आपको गीज़र को अंदर पानी को तकरीबन 1 मिनट में 20 से 25 लीटर पानी को अच्छे तरीके से साथ गर्म कर देता है। ये चूल्हे को आप इसके अंदर जेट वगैरह लगे हुए होते हैं, चूल्हे के अंदर जेट वगैरह लगे होते हैं और ये चूल्हे को आप अपने घर वाली गैस पर भी चला सकते हैं या सिलेंडर पर भी कर सकते हैं। सिलेंडर पर करने के लिए आपको इसके जेट वगैरह चेंज करने होंगे और अगर आप इसको अपने घर वाली गैस पर चलाएं तो ये इसको पहले बर्नर पर भी आप इसको चला सकते हैं। उसको बर्नर को चेंज करना पड़ता है घर वाली गैस पर चलाने के लिए। सबसे पहले हम इसके नीचे वाले पेज को स्क्रूज वगैरह को स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल देंगे। हम इसके तकरीबन 4 से 5 स्क्रूज होते हैं, इसकी जट वगैरह के वाली जगह पर लगे हुए होते हैं। इसको मुकम्मल अच्छे तरीके के साथ खोल लेंगे। हमने इसको अच्छे तरीके से खोल लिया और अब हम सबसे पहले इसकी ब्रश की इसकी सफाई करने वाले हैं। हो सकता है हमारे इसके अंदर कचरा वगैरह आ जाता है या पानी के अंदर कचरा वगैरह होता है तो इसकी वजह से हमारा बर्नर बंद हो जाता है या धुंध वगैरह बढ़ने की वजह से भी हमारा गीज़र बाद दफ़ा आग नहीं बढ़ता और इसको बाद आग नहीं लगती, तो इस वजह से ये गैस की सप्लाई बंद कर देता है। तो हमने सबसे पहले इसके बर्नर वगैरह को साफ़ कर लिया। हमने इसकी मिट्टी वगैरह को अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना। अब इसके पेट्रोल वगैरह की मदद से इसको अच्छे तरीके के साथ खोल कर साफ़ कर लेना। इसकी केटल वगैरह को अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है और इसकी किल्ली वगैरह को भी अच्छे तरीके के साथ केटल वगैरह को अच्छे तरीके से साफ़ करके इसको इसके अंदर टाइट कर देंगे। अब जैसे हमने केटल को अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया, अब हम इसके अंदर इसकी स्क्रूज वगैरह को अच्छे तरीके से टाइट कर रहे हैं। अंदर 3 कैटलें लगी हुई होती हैं। 3 कैटलों को हम अच्छे तरीके से स्क्रूज की मदद से टाइट कर देंगे। हम सबसे पहले हमने इस कैटलों को अच्छे तरीके के साथ साफ़ कर लिया। अब हम इसको अच्छे तरीके से स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट कर लेंगे। इसे स्क्रूज को टाइट कर लिया है। अब जैसे हमने इसको अच्छे तरीके से इसके साथ टाइट कर लिया, टाइट करने के बाद हम इसके ऊपर इसकी कॉइल वगैरह को लगाएंगे। दोस्तों जैसे हमने इसको 2 कैटलों को टाइट कर स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसके स्क्रूज को टाइट कर लिया, हम तीसरी कैटल को इसके स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट करने वाले हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसको अच्छे तरीके के साथ इसके साथ स्क्रू ड्राइवर को अच्छे तरीके के साथ टाइट कर लिया है और हम इसके अब आपको मुकम्मल सर्विस करके दिखाते हैं कि इसकी मुकम्मल सर्विस कैसे की जाती है। हमने इसका मुकम्मल सारे स्क्रूज को खोल लिया। अब हम इसके द्वारा इसकी सर्विस करके इसके स्क्रूज को दोबारा इसके अंदर लगाने लगे हैं। सर्विस करते वक्त इस चूल्हे की सर्विस करते वक्त आपने ये ध्यान रखना है कि आपने इसको पानी के साथ नहीं धोना है। इसको पानी के साथ धोने से आपका चूल्हा ख़राब हो जाता है। आपने इसको ब्रश वगैरह की मदद से अच्छे तरीके के साथ साफ़ कर लेना है। उसको मुकम्मल अच्छे तरीके के साथ पानी की मदद से या साफ ब्रश की मदद से इसको साफ़ कर कलर वगैरह का जो जिससे हम कलर वगैरह बालों को करते हैं इसकी इस ब्रश की मदद से आपने इसको मुकम्मल साफ़ कर लेना है। तो दोस्तों जैसे हमने इसे स्क्रूज को अच्छे तरीके से साथ दोबारा टाइट कर रहे हैं। स्क्रू हमारे ड्राइवर की मदद से टाइट कर लेंगे। बाजार से बहुत ज़्यादा अगर आप नया लेने जाएं तो ये बहुत ज़्यादा महंगे हमें मिलेगा। ये तकरीबन 2000-3000 रुपये में बहुत ही हल्के में मिलेगा। अगर आपने अच्छे वाला लेना तो वो तकरीबन 5000, 6000, 7000 में मिलेगा। और अगर आप इसको अपने घर पर पुराने चूल्हे को सर्विस कर लेते हैं ये तकरीबन एक बार सर्विस करने से 2 से 3 साल मिस्ट्री मुकम्मल अच्छे तरीके के साथ काम मुकम्मल करेगा और ये दोबारा ख़राब नहीं होगा। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसके स्क्रूज को अच्छे तरीके से इसके ऊपर लगा लिया है और ये बिल्कुल अच्छे तरीके से दोबारा मुकम्मल सेटिंग हो चुका है। दोस्तों अगर आप नया लेने जाए तो ये बहुत ज़्यादा महंगे में मिलेगा। अगर आप इसको आप पुराना इसको रिपेयर करें तो ये बहुत सस्ते में रिपेयर हो जाएगा। दोस्तों अब ऐसा हमने इसको मुकम्मल अच्छे तरीके से इस चूल्हे को मुकम्मल रिपेयरिंग कर लिया है।
चूल्हा बिल्कुल अच्छे तरीके से दोबारा सर्विस करके मुकम्मल तैयार हो चुका है। ये बिल्कुल अच्छे तरीके के साथ वर्क कर रहा है। दोस्तों गुजारिश है दोस्तों मेरी वीडियो को पूरा देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर और प्रेस बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा और मेरी वीडियो को मुकम्मल फुल वॉच जरूर कीजिएगा।